हाइड्रालिन जी सिरप के बारे में। हाइड्रालिन जी सिरप पाकिस्तान में बहुत यूज होता है। दवाई कौन सी है? तो इसमें गुआफेनिसिन मौजूद। कॉमन कोल्ड की अलामत होती है उसमें ये यूज किया। खांसी का कुदरती अमल है उसको रोकता है। अस्थमा यानी सांस का मसाइल में भी इस्तेमाल अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, वेलकम करता हूं अपने YouTube चैनल हुसैन फार्मासिस्ट में। आज की वीडियो में हम बात करेंगे हाइड्रालिन जी सिरप के बारे में। हाइड्रालिन जी सिरप पाकिस्तान में बहुत यूज होता है, बड़ा इफेक्टिव है, लेकिन अक्सर इसका गलत इस्तेमाल कर रहे हैं। फायदा देने की बजाय नुकसान जरूर देता है। डिटेल की तरफ जाने से पहले अगर मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक करें। तो सबसे पहले बात की जाए तो नेम है इसका हाइड्रालिन जी 120 ml का सिरप है। सेल्फ फार्मा इसको बना रही है जो कि बहुत अच्छी फार्मा है और इसके तमाम अद्वियात प्रोडक्ट आपको अच्छे रिजल्ट्स के साथ मिलते हैं। अब बात करते हैं कि इसमें दवाई कौन सी है। तो इसमें गुआफेनिसिन मौजूद है। एक्सपेक्टोरेंट सिरप है ये। इसका काम होता है खांसी, नजला, जुकाम, छींके आना, आंखों से पानी बहना या गले में कोई एलर्जी वगैरह है तो इसमें इस्तेमाल किया जाता है। यानी जो कॉमन कोल्ड की अलामत होती है उसमें ये यूज किया जाता है। ये खांसी को दबाने वाली दवा है। अब खांसी को दबाने से मुराद क्या है? ये आपके दिमाग पे एक्ट करता है और जो आपकी खांसी का कुदरती अमल है उसको रोकता है। अब बात करते हैं कि इसका इस्तेमाल किन तकालीफ में किया जाता है या इसके इस्तेमाल के फायदे क्या हैं। इसका इस्तेमाल सिर्फ एक मर्ज ड्राई कफ में किया जाता है जिसे हम खुश खांसी भी कहते हैं। अक्सर लोग इसको बलगमी खांसी में भी इस्तेमाल कर रहे हैं। अस्थमा यानी सांस का मसाइल में भी इस्तेमाल कर रहे हैं और अगर उन्हें कोई और सांस के मसाइल हैं जिसकी वजह से इनके फेफड़ों में बलगम और रेशा वगैरह पैदा होता है तो इसमें भी ये इस्तेमाल कर रहे हैं जो कि गलत है। इसका इस्तेमाल आपने बलगमी खांसी में नहीं करना। अगर इसका इस्तेमाल आप बलगमी खांसी, अस्थमा या इस तरह के मसाइल में करते हैं तो जो बलगम आपके फेफड़ों में बन रही है वो जब सप्रेस कर देगा आपको खांसी होगी ही नहीं। तो वो बलगम या वो रेशा कैसे निकालेगा बाहर? तो इसके लिए एक्सपेक्टोरेंट या ब्रोंचिलेटर अद्वियात जो आपकी सांस की नालियों को खोलते हैं और बलगम को खारिज करने में अपना किरदार अदा करते हैं वो अद्वियात चाहिए। जब भी कोई दवाई बनाई जाती है तो वो खास किसी मकसद के लिए बनाई जाती है। जैसे कि ये हाइड्रालिन जी सिरप को खुश्क खांसी के लिए टारगेट किया गया है। हाइड्रालिन जो सिंपल है वो बलगमी, खुश्क खांसी, अस्थमा या सांस लेने के मसाइल में इस्तेमाल किया जा सकता है। यानी आपके पास जो भी खांसी का सिरप है हर तरह की खांसी में वो यूज नहीं करेंगे। डिफरेंट सिरप डिफरेंट खांसी के लिए होते हैं। तो उम्मीद है आपको इस बात की समझ आ गई होगी। अब चलते हैं इसके साइड इफेक्ट्स के बारे में। इसके साइड इफेक्ट्स में मुंह का खुश्क होना, सर का दर्द, सर का भारी होना, चक्कर आना या गनुदगी हो सकती है। तो काइंडली अगर आप ड्राइव कर रहे हैं और इसका इस्तेमाल कर रहे हैं या किसी ऐसे हैवी मशीनरी पे काम कर रहे हैं जहां आपको चक्कर, गनुदगी या कोई नींद वगैरह आ जाए तो कोई नुकसान का खदशा हो सकता है। इसका इस्तेमाल करते हुए आपने थोड़ी सी केयर करनी है। अब अगर बात करें तरीका इस्तेमाल की तो इसका तरीका इस्तेमाल साइड पर लिखा हुआ है। 2 से 3 दफा दिन में 12 साल से बड़ों के लिए 2 चाय के चम्मच, 2 से 3 दफा दिन में बच्चों के लिए 6 से 12 साल के जो हों उनको आधा चम्मच या जिस तरह आपके डॉक्टर आपको रिकमेंड करें। उम्मीद करता हूँ हाइड्रालिन जी सिरप की इन्फॉर्मेशन आपको पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। साथ में लगे बेल आइकॉन को भी प्रेस करना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज।